हेलो दोस्तों, आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों, आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ वो है ये सुहागा लेके आई हूँ। ये दोस्तों जिसकी खांसी बहुत आती है, पुरानी से पुरानी खांसी भी अगर आपके है और वो खांसी जा ही नहीं रही है, अगर आप बहुत इलाज करके थक गए हैं, तो दोस्तों मेरी ये जो मैं आपको एक नुस्खा बता रही हूँ, इसको आप अपनाएंगे तो बहुत ही जल्दी आपकी खांसी सही हो जाएगी। दोस्तों, मैंने ये सुहागा लिया है और इस एकदम दूधिया कलर का होता है, एकदम फिटकरी जैसा होता है, लेकिन होता कलर में एकदम दूधिया जैसा, जैसे कि मैंने आपको दिखाया। तो दोस्तों, इसको मैंने तोड़ लिया है और इसको एक तवे पे, साफ़ तवा होना चाहिए, और तवे पे मैंने एक छोटा सा टुकड़ा तोड़ के डाल दिया जितनी आपको ज़रूरत हो, और आप इसको भूनेंगे। तवे पे डाल देंगे और तवा गैस जो है मेरी ऑन है, और इसको भूनूंगी जब तक ये एकदम क्रश हो जाएगा। आप देखेंगे इसको जो भूनते समय इसमें बबल से आने लगेंगे। पहले तो ये फूटेगा और उसके बाद ही बबल्स से आने लगेंगे, तो ये धीमे धीमे भुनता रहेगा। और दोस्तों, ये जब भुन जाएगा तो आप देखेंगे, ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, तो ये एकदम धीमे धीमे से पक रहा है, जैसे बबल्स आते हैं ना वैसे ये फूल रहा है। तो ये जब भुन जाएगा तो इसमें भुनने के बाद इसको मैं क्रश करूँगी, एकदम जैसे जो राख होती ना उस फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए, ये भुन गया है ये, और मैं इसको निकाल ले रही हूँ। ये देखिए, इसको मैं आपको दिखा रही हूँ। इसको मैंने दोस्तों निकाल लिया है, और ये बहुत अच्छी दवा है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इसको। और इसको हाथ से जब ये देखिए एकदम पाउडर की तरह एकदम चिकना चिकना सा हो गया है इसको। और मैंने इसको निकाल लिया है, और अब मैं इसको जितने इसके जो वो है, इसको मैं क्रश कर दूँगी इस चम्मच की हेल्प से। ये देखिए, और इसको क्रश करने के बाद इसको मैं क्रश कर ले रही हूँ। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से क्रश कर लिया, एकदम चिकना से पाउडर की तरह कर लिया है इसको। और मैं लूँगी एक कांच का बाउल, और इसमें मैं डाल दे रही हूँ। दोस्तों, किसी को भी खांसी हो, बच्चे को हो, बड़ों को हो, बूढ़ों को हो, कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, और आप इसको आज़माएं, और आज़मा कर मुझे बताइएगा ज़रूर कि ये आपको, मेरी ये जो मैंने आपको बताया है ये नुस्खा आपको कैसा लगा। तो ये लिया है मैंने दोस्तों, ये मैं सारा ले रही हूँ क्योंकि मैं बना रही हूँ ये बड़े के लिए। और बड़ा हो या बूढ़ा, बच्चा हो, छोटा हो, कोई भी एज का हो, इसमें दोस्तों मुझे डालना है शहद। तो मैं इसमें डालूँगी शहद। इसमें 2 चम्मच शहद पड़ जाएगा। ये देखिए, और शहद डालने के बाद इसे मुझे अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए दोस्तों, और मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब दोस्तों, लेना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। कि अगर जैसे आप किसी बड़े को दे रहे हैं, तो बड़े को आप चम्मच भर के एक बार दीजिएगा, और अगर आप किसी बच्चे को दे रहे हैं तो इसको आधा कर दीजिएगा। आधी चम्मच आपको देनी है रात में, अगर रात में इतनी खांसी आती है कि आप सो नहीं